ओह नो, ये क्या हो गया? हमारे हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। अब क्या होगा यार? चलो किसी को हेल्प के लिए बुलाते हैं, देखते हैं कोई हमारी हेल्प के लिए आता है या नहीं। ओके ओके, कोई तो आया। ओ नो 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 नो, अरे ये भी क्रैश हो गया यार। क्या यार, अब हमारी हेल्प कौन करेगा? देखते हैं कोई आता है या नहीं और हेल्प करने के लिए। ओ नो, ये कौन है? ओ वाह, एरोप्लेन, और उसके ऊपर सुपरमैन भी है। वेरी नाइस। ओहो, ये तो हमारी हेल्प करने के लिए भी आ रहा है इधर। वाह, देखते हैं हमारी हेल्प कैसे करता है। कोई बात नहीं। ओ ये क्या है? अरे वाह, ये देखो बच्चों, इधर सुपरमैन को जानवरों ने घेर के रखा है। चलो स्पाइडरमैन की हेल्प लेते हैं। स्पाइडरमैन, इनको मारो सबको और सुपरमैन को आजाद करा दो। बहुत ही बढ़िया, एक को मार दिया, दूसरे को भी मार दिया, तीसरे को भी मार दिया। वेरी नाइस, हमने इसको बचा लिया है। चलो अब तुम यहाँ बैठ जाओ, नहीं तो तुम्हें ये मार देंगे। चलो तुम यहाँ पर बेबी के पास बैठ जाओ। ये रहा हमारा बेबी, गंजा बेबी। ओह नो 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 नो, ये क्या हो गया हमारे ट्रक दादा को? इसके तो दोनों टायर ऊपर हो गए हैं, लगता है ये पलटी खा गया है। चलो इसको सीधा करते हैं एक बार और। हो गया हो गया हो गया, अरे नहीं, हो गया हो गया हो गया। वाह, वेरी नाइस, हमने कर दिखाया है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो अब हमारी इस गाड़ी को जाने देते हैं, हमने ट्रक को सीधा कर दिया है। ओहो, ये क्या है? ओ वाह, जेसीबी। ओ नो, ये तो गिर गई। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और ये कौन है? ओ ये तो डंपर है। ओ गिरेगा गिरेगा गिरेगा। नहीं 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 नहीं, मत गिरो मत गिरो। ओ नो, गिर गया ये भी। तब तक तुम अपनी अपनी गाड़ियां निकाल कर रेडी रखो। हेलो कैब वाले भैया, जल्दी से हमारे घर आ जाओ, आज हमें मिंकू की नानी के घर जाना है। अच्छा ठीक है, मैं अभी आ रहा हूँ। ठीक है, जल्दी से आओ लेकिन। नीचे उतरो नीचे। वाह, ये देखो हमारे डंपर ट्रक के ऊपर बैठे हुए हैं। चलो इनको नीचे उतारते हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो अब तुम यहीं पर ढोल बजाते रहो, हम ट्रक को लेकर चलते हैं। ओ ये कौन है? ओ पुलिस की कार के ऊपर कुछ बैठा हुआ है। अरे ये तो डॉग है। ओ वाह, इसका साउंड देखो। वेरी नाइस, चलो इसको यहाँ पर रखते हैं। ओ ये डक, डक मानी बतख। वाह, वेरी नाइस, चलो इनको यहाँ पर लेकर चलते हैं। ओ ये कौन है? ओ स्पाइडरमैन, ये किसकी तरफ गन चला रहा है? ओ नो नो, ये तो बेबी की तरफ गन चला रहा है। अरे नहीं नहीं स्पाइडरमैन, बेबी की तरफ गन मत चलाओ। ओ नो, ये तो उधर ही जा रहा है। वाह, चलो इसको हम रोकते हैं और इसकी हेल्प करते हैं। स्पाइडरमैन, तुम बेबी की तरफ मत जाओ, तुम इधर रहो। वाह, बस अब तुम यहीं पर रहो। वेरी नाइस। अरे अरे, ये ट्रेन देखो कितनी फास्ट चल रही है। वाह, देखो कितनी अच्छी ट्रेन है। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। ओ यहाँ पर तो हाथी भी है, चलो इसकी हेल्प करते हैं। इसको उठाकर हम डंपर ट्रक में रखते हैं। वाह कुड़ी बाबा, मिंकी की मम्मी, जल्दी से आ जाओ और गाड़ी में बैठ जाओ। बहुत बढ़िया, मिंकू और मिंकी तो आ जाएंगे अपनी अपनी गाड़ियों में। चलो लेट्स गो। जमाइला, दौड़ा दो गाड़ी को। बहुत बढ़िया, लेट्स गो। उम्फम, धर्राटे काट रही है तो। मम्मी तो गई, चलो अब मैं भी अपनी गाड़ी निकाल लेता हूँ। लेट्स गो। ओए मेरे यार प्रा मिंकू, आज तो तू भी अपनी नानी के घर जाएगा। हो, गाड़ी निकाल ली। बहुत बढ़िया मिंकू, घूम के आओ अपनी नानी के घर। लेट्स गो। लेकिन मिंकू, ये गाड़ी तो तुम्हारे लिए छोटी पड़ेगी, तुम तो बहुत ही मोटे हो, गेंडे हो। तुम्हारे लिए गाड़ी बहुत छोटी पड़ेगी। रुको, मैं तुम्हारे लिए दूसरी गाड़ी बुक करवा देता हूँ। लो, मैंने मिला दिया है कॉल, कर लो अब तुम ही कैब वाले से बात। ओके, लेकिन तुम मुझे मोटा गेंडा मत बुलाया करो, नहीं तो मैं तुम्हें किसी दिन पीट दूंगा। सही बोल रहा हूँ। अभी तो छोड़ रहा हूँ, लेकिन आगे से ध्यान रखना। अभी मैं बात कर लेता हूँ कैब वाले से। हेलो कैब वाले भैया, मैं मिंकू बोल रहा हूँ। जल्दी से मेरे लिए ट्रक भेजो, मेरी गाड़ी मेरे लिए छोटी रह गई है। अरे तो मिंकू, इतना खाते ही क्यों हो यार? तुम खा खा के गेंडा हो चुके हो, गाड़ी में कैसे आओगे? रुको, मैं ला रहा हूँ ट्रक। अरे मिंकू भैया, तुम्हारी गाड़ी आई नहीं आई? मैं भी नहीं गई मम्मी के साथ, मैं भी अपनी खुद की गाड़ी में जाऊंगी। चलो मैं तो जा रही हूँ, तुम आते रहना, तुम्हारे हिसाब से देख लेना। मैं तो जा रही हूँ, मेरी गाड़ी में बैठ गए। लेट्स गो, ये आ गई मेरी गाड़ी। वाह, बहुत दिनों बाद आज तो मेरी गाड़ी चला रही हूँ मैं। बाय मिंकू भैया, चली मैं तो। बाय बाय, गुड बाय। आप आते रहना, बाद में आ जाना। ये आ गए येलो वाले स्पाइडरमैन। ओ ये तो गिर गए, ये क्या हुआ यार? फुद्दू स्पाइडरमैन है ये तो, बिल्कुल भी पहले ही गिर गया। देखते हैं हल्क चाचा की फाइट का सामना कर पाते हैं या नहीं। हल्क चाचा ने लात मार दी है और स्पाइडरमैन चाचा पवेलियन की तरफ लौट चुके हैं। ये गिर गए ये तो। अरे यार, इनमें लगता है कुछ पावर ही नहीं है। ओ हल्क चाचा को दो डाला। वाह, ओ हल्क को तो इसने पटक के लात ही लात मार रहा है। ओ वाह, देखो कैसे उठा उठा के फेंक रहा है ये। ओ नो, हल्क तो बहुत ही बुरी तरह पिट रहा है स्पाइडरमैन से। ओ हमने गलत सोचा, स्पाइडरमैन बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। ओ इसको तो इसने लात मार के फेंक दिया स्पाइडरमैन के पास।
वाह, लगता है ये सारे स्पाइडरमैन को बचा लेगा। ओ हल्क दोबारा खड़ा हो गया, फिर लात मार दी इसने। वाह, ये स्पाइडरमैन तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल निकला और इनको भी ये उठाकर बाहर लेकर आ गया है। वाह, वेरी नाइस। इसने तो हल्क चाचा को धो दिया, बिल्कुल पटक पटक के ठोक डाला है। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया येलो वाले स्पाइडरमैन, बहुत ही बढ़िया। वाह, इसने सबको बचा दिया है। वेरी नाइस, और हल्क चाचा को तो धो डाला है। वाह, हल्क चाचा की तो बिल्कुल मुंडी तोड़ के उसमें घुसा दी है। वेरी नाइस, येलो वाले स्पाइडरमैन ने सबको बचा लिया है। चलो इसी बात पर इनको बस में बैठा कर लेकर चलते हैं। ओ, रेड वाले स्पाइडरमैन सबसे पहले बैठेंगे। अरे भाई साहब आराम से यार, अभी तो पिट के आए हो, हमारी बस को उल्टी करोगे क्या? चलो इनको ऊपर बिठाते हैं। ये देखो, सबसे जल्दी तो इनको है, सबसे पहले इनको बैठना है। फिर आ गया ग्रीन वाला स्पाइडरमैन। ये देखो येलो वाला कितना अच्छा स्पाइडरमैन है बेचारा, इसने सबको बचाया भी और सबके लास्ट में भी आ रहा है। येलो वाले स्पाइडरमैन में कुछ मैनर्स है थोड़े बहुत, ये दो तो बिल्कुल फुद्दू स्पाइडरमैन है। चलो इनको लेकर चलते हैं। ब्रुम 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 ब्रुम। ये भुसंडी खा गया। ये क्या है? दोनों ही भुसंडी खा गए भाई साहब। क्या यार, ये कौन से स्पाइडरमैन है, किस जमाने के? तो बच्चों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक। अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो हमारी ये वीडियो आपके पास डेली पहुंच जाएगी। ठीक है बच्चों, बाय, मैं चलता हूँ।